सबसे पहले तो अपना तजुर्बात में ऊपर बताता हूँ ना। पहले जो हल्की हल्की खांसी उठती थी ना, डबल या सिंगल, उसमें तकलीफ कोई नहीं थी। लोग भी देखते हैं कि वो बहुत तकलीफ होगी, मगर कोई तकलीफ नहीं थी। हल्की सी खारिश मजेदार सी, जैसे मुंडमुड़ हो जाए जख्म तो उस पर खुजली सी होती है। लेकिन परसों रात, अब ये पता नहीं कौन सा खाना खाया गया है, बाहर से आए हुए थे। बाजुओं का ख्याल है कि लेडीज ने प्रैक्टिस की थी, किसी ने कोई खट्टी चीज डाली, किसी ने कोई खट्टी चीज। एक मछली भी अभी बिगड़ी लाई थी, सब खट्टी, और हुक्म दिया था कि खानी जरूर है। इसलिए वो अल्लाह से जानता है क्या था, पर उसी वक्त गला पकड़ा गया। फिर वो जो गला सोते ना, सख्त किस्म जो छाती में उतरता है, रात सोते वक्त भी महसूस हो रहा था कि अब छाती में कुछ हो रहा है। एक हल्की सी कमजोरी आती है, दर्द होती है, साथ वो खबर दे देती है कि कुछ होने वाला है। सुबह तक गला पकड़ा गया था। ऊपर से यहाँ 2.5 घंटे की मजलिस लगी सवाल जवाब की। भी गुलामा दोस्त तशरीफ लाए हुए थे। उसमें एक दफा आदमी बेकाबू भी हो जाता है आवाज के लिहाज से। उसके बाद तो फिर कुछ नहीं होता है, चाहे छीन दिया नाखून से किसी ने। फिर बुखार शुरू हो गया और डर था कि पूरा फ्लू डेवलप होगा। इससे पहले जो नजला होता है उसमें बुखार नहीं कभी हुआ था, सती था सिर्फ। लेकिन फिर मैंने एक दवाई खाई, मैं उसकी तरफ तमहीद बना रहा हूँ आपके लिए। आर्सेनिक 1000 की आम मामूल के खिलाफ 3 खुराकें खाई हैं 10-12 घंटे के अंदर, और उससे बुखार बिल्कुल दूर हो गया। कोई निशान नहीं रहा, रात कोई खांसी नहीं उठी, आराम से सोया हूँ। सुबह उठकर जो नजले का फ्लू का बाकी असर होता है, छाती थोड़ी सी भरती है मामूली, उसे फिर दोबारा खराश शुरू हुई। और अभी मैंने दोबारा एक खाई है खुराक, इसलिए हो सकता है, मुझे अंदर से तो महसूस हो रहा है कि बहुत बेहतर हुआ है। तो आर्सेनिक आपको बुखारों में याद रखनी चाहिए। यहाँ जितने फ्लू फैले हैं उनमें आर्सेनिक की 1-2 खुराकें मैं देता रहा हूँ। हमारे घर के बच्चे दूसरे बिला इस्तिस्ना सब का बुखार उतर गया। मलेरिया में भी मैंने आपको बताया था कि आर्सेनिक बहुत चोटी की दवा है, और वहाँ भी 1000 ताकत या ऊंची देनी चाहिए, छोटी में इतना काम नहीं करती। और ये जो खांसी का है बाकी असर, इसमें अब मैंने बेसिलिनम 1000 ली है, और फास्फोरस 30 खा के देखिए, जब मैं खाऊं तो फौरन फर्क पड़ता है। लेकिन अब मैंने नहीं खाई क्योंकि आर्सेनिक का वक्त आ रहा है ना 12 बजे, 12 और 1 के दरमियान, तो थोड़े से आसार दोबारा शुरू हुए थे, इसलिए मैंने पहले आर्सेनिक ली है। आज दोपहर को फिर फास्फोरस 30 शुरू करूंगा, फिर शाम को देखेंगे क्या असर होता है। बाहर वो बेचैनी जो पहली थी गले में, वो ख़त्म हो चुकी है। और ये द्वारे उठते हैं जिस अभी उठे थे, ये इकट्ठे उठ के कुछ देर के बाद फिर छोड़ देते हैं, स्पेज़मोडिक सा है। अब देखेंगे, जो भी मैं अपने ऊपर तजुर्बा करूंगा आपको भी बताऊंगा साथ साथ। जैसे अब मैं अपनी फास्फोरस खाई लूँ, ठीक है। आज मेरे को काफी वक्त गुजर गया। मजा ही है कि देखिए इतनी दुआएं मैं जेब में डाली हैं। और बस ये दुआएं कौन खा लिए थे इतने पहले। और दूसरा मजा ये है कि जो दवाई चाहिए वो नहीं मिलती उस वक्त। इसलिए फिर एक और चीज भी इसमें फायदा दे सकती है, वो है एल्यूमिना। जो गले की खराश, उसमें नाक की छीलों की टेंडेंसी इकट्ठी हो ना, जो ऊपर उसमें एल्यूमिना अच्छी दवाई बयान की जाती है। हमने रखी हुई है साहब। इसके अलावा मुझ पर जो भी हो रहे हैं, अब देखें कौन अपना नाम लगाएगा उसमें कामयाबी में। एक ये जो सहरा एजाज हैं, मंसूरा एजाज, इन्होंने एक सूप बना के भेजा खास, लेकिन 2-4 दिन पियो बिल्कुल ठीक हो जाओगे। और एक फरद वाकर ने एक जो शानदार भेजा हुआ है, मैं साथ में भी शुरू कर रहा हूँ। तो अल्लाह से जानता है इससे फर्क पड़े
لیکن اگر پڑے گا تو دونوں نے اپنا نام بنا لینا، یہ مجھے پتا۔ میں کہا مجھے تو اس کا بڑا فرق پڑا فوری، کیا کھایا تھا میں نے؟ ایک دم وہ بے چینی ساری ختم ہو گئی۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا نسخہ آپ نے دیا تھا نا، کہا اسی سے لیکن اب تو دیکھا ہو رہا تھا، پیلی پیلی دوسروں کا، تو ہم کہتے کام کرتی ہے مگر اس کا پہنچنا مشکل ہے، کیا چیز کام کرے گی؟